Hello children, let us start our new topic, our next disease, AIDS, acquired immunodeficiency syndrome. Every word has its specific meaning. Acquired, it means because it is acquired during the lifetime. Immunodeficiency, ID, it stands for immunodeficiency because immune system become deficient. S for the syndrome. Syndrome means because there are number of symptoms in this disease. So there is not one symptom, but many symptoms are there in the acquired in this disease. This was first reported in 1981 and then in the last 25 years it has spread all over the world, killing in more than 25 million persons. Cause of AIDS, that is HIV virus. HIV full form is human immunodeficiency virus. Here, human I stand for immunodeficiency. In the AIDS, I stand for immuno, D for deficiency. So remember, I means immunodeficiency here, human immunodeficiency virus. It is a type of retrovirus. Retrovirus means which have RNA as the genetic material. Iske andar RNA present hota hai. RNA is the genetic material. Then what are the means of transmission? Transmission occurs by different and means. One such is sexual contact with infected persons. Secondly, by sharing needles of contaminated blood, and then blood transfusion from contaminated blood transfusion of contaminated blood and blood products. So sexual contact with the infected person, sharing needles with the infected persons, and then blood transfusion from the infected persons. And needles, they are mostly shared by drug abusers. Then जो इसमें ज़्यादा वो हैं person which are more vulnerable to this, susceptible to these infections, are of the adolescent age, drug addicts, and persons having multiple sexual partners. Now this does not spread by touch, by hug, by hugging, or you can say eating with the infected person, etc. So such person should not be isolated from the family and the society. Now how this virus replicates in the body. So let us study its replication of retrovirus from the examination point of view. This is quite important part in your book. Ek mein ye diagram diya hua. So see, this is the virus, retrovirus. This is the retrovirus here. Retrovirus, where RNA is the genetic material. Here it is the RNA. Viral RNA code. When it infect, this is the animal cell shown. जब ये animal cell के अंदर आता है, है, तो first RNA enters into the cell. जैसे हमने experiment में किया था, जो सिर्फ genetic particles जो अंदर आते हैं, बाकी इसकी protein coat है, वो बाहर रहती है, ना? Hershey and Chase experiment में भी किया था. So RNA particle is introduced into the cell. Here, another characteristics of retrovirus is that they have a specific enzyme, reverse transcriptase, means they can undergo reverse
ट्रांसक्रिप्शन, तो उसमें रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन जो है वो हो सकती है. मीन्स ट्रांसक्रिप्शन हमने पढ़ा है फॉर्मेशन ऑफ आरएनए फ्रॉम द डीएनए, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन फॉर्मेशन ऑफ डीएनए फ्रॉम द आरएनए. ठीक है, क्योंकि एनिमल सेल में तो डीएनए होता है, ठीक है, और वायरस के अंदर आरएनए होता है, तो रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज के साथ ये एंजाइम, इनके साथ ये डीएनए यहाँ पे बन जाता है. Now when this viral DNA is produced, now it get incorporated with the host DNA. अब host genome के साथ ये जुड़ जाता है. It multiplies is with the host genome. So new viral RNA is produced by the infected cell. Otherwise वायरस के पास कोई भी अपनी मशीनरी नहीं है. इट यूजेस द मशीनरी ऑफ द होस्ट. तो व्हेन इट कंबाइन विद द होस्ट जीनोम, जब होस्ट जीनोम डिवाइड करेगा तो ये भी डिवाइड करेगा. सो न्यू वायरल आरएनए इज प्रोड्यूस्ड बाय द इन्फेक्टेड सेल्स एंड न्यू वायरसेस दे आर प्रोड्यूस्ड. नाउ दीज वायरस दे कम आउट ऑफ द सेल एंड दे कैन इन्फेक्ट न्यू सेल्स. सो इन दिस वे द साइकिल कंटिन्यूज. So, ये जो है how this replication of RNA occurs. Now, अब जब ये बॉडी में चला जाता है, सबसे पहले इट एंटर्स इंटू द मैक्रोफेजेस, तो वो सेल्स जो थे एनिमल सेल हम दिखा रहे थे, दैट इज अ मैक्रोफेजेस इज एंड वेयर रेप्लीकेशन एंड मोर वायरल पार्टिकल्स आर फॉर्म. इसी के साथ साथ मैक्रोफेजी जो वायरल पार्टिकल्स प्रोड्यूस करते हैं, साइमल्टेनियसली एचआईवी आल्सो एंटर्स इनटू द टी सेल्स, हेल्पर टी सेल्स मैक्रोफेजेस में एंड हेल्पर टी सेल्स में एंटर करता है एंड देयर आल्सो इट रेप्लिकेट एंड प्रोड्यूस प्रोजनी ऑफ वायरस. तो इनको हम वायरल फैक्ट्रीज भी कहते हैं, इतने ज़्यादा वायरल पार्टिकल्स जो वो इकट्ठे प्रोड्यूस होते हैं. सो दे आर आल्सो नोन एज वायरल फैक्ट्रीज. और जैसे इनका नंबर बढ़ जाता है, क्योंकि हेल्पर टी सेल्स वो लिम्फोसाइट प्रोड्यूस करते हैं, हेल्पर टी लिम्फोसाइट दे प्रोवाइड इम्यूनिटी टू द बॉडी, तो इवन माइनर इन्फेक्शंस हो जाती है, कॉमन कोल्ड भी हो जाती है, दैट इज नॉट क्योर्ड बाय इटसेल्फ, वो अपने आप ठीक नहीं होती हैं ये हैं. एंड वी हैव टू टेक मेडिसन्स एंड और धीरे धीरे इम्यून सिस्टम जो है वो कम हो जाता है. अदरवाइज क्या होता है, डेली हमारे अंदर बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म जाते हैं थ्रू द फूड, थ्रू द वाटर, थ्रू अवर हैंड्स, कॉन्टेक्ट एक्ट, ऑफकोर्स इम्यूनिटी इम्यून सिस्टम इज देयर दैट फाइट विद द इन्फेक्शन सो वी डोंट फॉल इल. तो इतने माइक्रो ऑर्गेनिज्म जाने के बावजूद भी हम बीमार नहीं होते हैं. लेकिन जब इम्यून सिस्टम वीक हो जाता है, टी लिम्फोसाइट्स कम हो जाते हैं, देन कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म, कोई भी इंफेक्शन, छोटी सी भी इंफेक्शन होगी, दैट इज नॉट क्योर्ड इजिली. एंड दैट इज व्हाई pathogens, they infect the body, a number of symptoms are produced and it is known as syndrome. इसलिए हम इसको word syndrome कहते हैं. इसका जो test करते हैं, test is done by ELISA test, ELISA, and the full form of ELISA is enzyme linked immunosorbent assay. So this is the test which is used for diagnosis of AIDS. So treatment of the AIDS, you know, there is no cure, but now there are antiretroviral drugs. एंट्री रेट्रोवायरल ड्रग्स होती हैं, यू नो इट इज़ वेरी डिफिकल्ट टू मेक ड्रग्स अगेंस्ट वायरसेस, है ना. अगेन तभी तो हम इतनी मुश्किल हो रही है कोरोना वायरस के लिए भी ड्रग बनानी, है ना. इट इज़ वेरी हार्ड टू प्रिपेयर ड्रग्स अगेंस्ट द वायरसेस एज कम्पेयर टू बैक्टीरिया, बिकॉज
वायरसेस दे डोंट हैव देयर ओन मैकेनिज्म, फ्यू मैकेनिज्म्स होते हैं एंड दे यूज द मशीनरी ऑफ द होस्ट. तो हमारी ड्रग्स यानी कि जो हम एंटीबायोटिक्स बनाते हैं उनका मेन प्रिंसिपल क्या होता है, दे ब्लॉक द होस्ट सॉरी मशीनरीज ऑफ द पैथोजन. तो वो बैक्टीरिया के मेटाबॉलिक पाथवे को ब्लॉक करते हैं. अब इनके अपने पाथवे होते ही नहीं है तो इसलिए हमें ड्रग्स बनानी इनकी जो है वो मुश्किल होती है एंटीवायरल. मोर ओवर उनमें म्यूटेशन भी जल्दी होती है इसलिए एंटीवायरल ड्रग्स बनानी मुश्किल होती है. लेकिन जो हमने इसकी एचआईवी की फिर भी हम कुछ कुछ बनाई है, जैसे एचआईवी की तो क्योर तो नहीं है बट इट कैन प्रोलॉन्ग द लाइफ ऑफ द पेशेंट एंड प्रिवेंशन ऑफ एड्स. एड्स दैट डजंट हैव द क्योर, ओनली प्रिवेंटिव मेजर इज देयर. Only preventive measure is there. That is the best option. HIV infection, it spreads due to conscious behavior and so it can be easily prevented. हाँ, कभी कभी जो होता है blood transfusion जो है अनइंटेंशनली या पेशेंट को नहीं पता होता, हॉस्पिटल्स में जो केयरलेसनेस की वजह से होती है. अदरवाइज अगर कॉन्शियस बिहेवियर हो देन इस कैन बी ईजिली कंट्रोल्ड और प्रिवेंटेड. देर इज एनजीओ जिसको हम कहते हैं नेको, नेशनल एड्स कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन. नेशनल एड्स कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन दैट इज अ नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन एंड दैट इज डूइंग अ लॉट टू एजुकेट पीपल अबाउट द एड्स एंड WHO हैज स्टार्टेड मैनी प्रोग्राम्स टू प्रिवेंट द स्प्रेडिंग ऑफ HIV infection and जो है now we use only disposable needles. पहले time पे needles को sterilize करके ही use किया जाता था. Now disposable needles they are used and इसीलिए ये chapter आपके book में होता है just to create awareness among the students. AIDS Day जो है हम celebrate करते हैं 1 December को, जिसमें awareness की जाती है लोगों में अबाउट द एड्स. तो जितनी अवेयरनेस होगी उतनी ज़्यादा इसका हम स्प्रेड जो है वो रोक सकते हैं. सो नेक्स्ट टाइम वी विल डू द डिसीज कैंसर. थैंक यू सो मच.